गुड इवनिंग। टुडे वी आर गोइंग टू डिस्कस अबाउट द लास्ट पार्ट ऑफ आवर फिलॉसफी ऑप्शनल सिलेबस, दैट इज फिलॉसफी ऑप्शनल सिलेबस। वी हैव फोर पार्ट्स: इंडियन फिलॉसफी, वेस्टर्न फिलॉसफी, सोशल एंड पॉलिटिकल फिलॉसफी एंड फिलॉसफी ऑफ रिलीजन। तो थ्री पार्ट वी हैव डिस्कस्ड। नाउ वी आर गोइंग टू डिस्कस अबाउट द फिलॉसफी ऑफ philosophy of religion. Okay, so we have discussed what does the word Indian philosophy, what does the Indian philosophy wants to convey in its totality, yani ki what is Indian philosophy, Indian philosophy hai kya overall view mein. Okay, so we have seen that Indian philosophy, basically we can say that Indian philosophy can be defined in four sentences. There is cause of suffering, there is suffering first of all, and suffering different philosophers have taken the different ways, different methods to find the cause of that suffering, and thirdly different methods, different paths for the cessation of the suffering also, and then cessation of the suffering, and then there is a path that leads to the cessation of suffering. Every philosopher, more or less every philosopher from the Charvaka to the Sri Aurobindo, they have said that in Indian philosophy they have said that there is suffering. Okay, so suffering has its cause, and if there is a cause, then it can be have cessation, and then cessation after there is a path. So different philosophers, they have interpreted or they have find out the different causes of that suffering and the different paths that leads to the cessation of the suffering, from the Charvaka to the Sri Aurobindo. Secondly, in Western philosophy, what is Western philosophy? Western philosophy also we have discussed that Western philosophy is basically the development of reasoned human thought from the beginning times to the present time. हम लोगों ने discuss किया था किस तरह से Thales ने explain किया कि water is the cause of everything, किस तरह से फिर किसी ने कहा fire is the cause of everything, किसी ने फिर कहा कि no, change is the only reality, Heraclitus, किसी ने कहा कि no, permanent is the only reality, जैसे मिट्टी से ही सारे कुछ बनते हैं और वो तो चेंज तो होते रहता है, मिट्टी से कोई चीज़ ये बना, कुछ चीज़ वो बना, वो डिस्ट्रक्शन हुआ, उसका मेकिंग हुआ, लेकिन जो परमानेंट चीज़ है वो चीज़ एग्जिस्ट करता है, वही चीज़ रियलिटी है। तो सब ने अपने अपने एक्सप्लेनेशन दिए, सब ने अपने अपने थाट्स दिए उस पर कि इस तरह से ये रियलिटी है, बिहाइंड द एग्जिस्टेंस दिस इज द कॉज, दिस इज़ द रियलिटी। ओके, सब ने अपने अपने तरीके से दिए, तो जब सब ने अपने अपने तरीके से दिए तो फिर उसी में प्रोटैगोरस किस तरह से आए और उन्होंने कहा, यानी कि सोफिस्ट इन जनरल, और उसमें से एक प्रोटैगोरस भी सोफिस्ट ही थे, उन्होंने कहा कि मैन इज़ द मेजर ऑफ एवरीथिंग, देर इज़ नो नथिंग राइट, नथिंग रॉन्ग, नथिंग गुड, नथिंग बैड, यानी कि इफ़ ए मैन इज एबल टू प्रूव anything that becomes better than that, and that becomes good, this becomes bad. So there is no criteria at all for the knowledge. Okay, knowledge is basically relativism ho jata hai fir, aur koi set of standard nahi raha knowledge ka. To isi mein fir aaye Socrates, unhone ek set standard kiya knowledge ka, ki knowledge is virtue, aur unhone prove kiya ki kis tarah se unjust और जस्ट एक कोई सा भी एक्ट हो, चाहे वो अनजस्ट हो तो वो जस्ट भी बन सकता है, कोई वो एक्ट जस्ट हो तो वो अनजस्ट भी बन सकता है। तो क्राइटेरिया क्या है? वर्च्यू। अगर एक अनजस्ट एक्ट है लेकिन उसमें वर्च्यू प्रेजेंट है तो वो जस्ट एक्ट बन जाता है, हम लोगों ने डिस्कस किया था। और अगर कोई सा भी अच्छा भी एक्ट हो लेकिन वो उसमें वर्च्यू प्रेजेंट नहीं है, वाइस प्रेजेंट है, तो वो अनजस्ट बन जाता है, हम लोगों ने डिस्कस किया था। ओके, तो सोफिस्ट ने सेट किया क्राइटेरिया ऑफ नॉलेज, सोफिस्ट ने सेट किया स्टैंडर्ड ऑफ नॉलेज, दैट्स वाई ही इज कॉल्ड द फादर ऑफ फिलॉसफी। ओके, तो इस तरह से सोफिस्ट ने एक्सप्लेन किया कि नॉलेज इज
वर्च्यू, तो नॉलेज इज वर्च्यू, तो ये उन्होंने सेट किया। और फिर प्लेटो उसके जो मोस्ट यानी कि मोस्ट पोपिल थे, मोस्ट टैलेंटेड पीपल थे, तो उन्होंने कहा कि उन्होंने अधिकतर अपने 60% उन्होंने अपने राइटिंग में, चाहे कोई सभी बुक हो उनका, रिपब्लिक और भी बहुत सारे, तो उनमें सोक्रेटिस की ही बातों को माना, सोक्रेटिस के ही थॉट को अपने राइटिंग में डाला, अपने राइटिंग में लिखा। और सब पूरा वेस्टर्न फिलोसफी इज जस्ट, यानी कि इन वन सेंटेंस यू कैन से दैट कि इट इज जस्ट द फुटनोट्स ऑफ द प्लेटोज फिलोसफी। सो प्लेटोस ने जो कहा, यानी कि प्लेटो के बाद, यानी कि प्लेटो ने जो स्टैंडर्ड, यानी पूरा वेस्टर्न फिलोसफी का एक बेसिक स्ट्रक्चर तैयार कर दिया था, और सोफिस्ट ने एक स्टैंडर्ड ला दिया था। तो ऑल द तो देयर सोफिस्ट इज कॉल्ड फादर ऑफ फिलोसफी एंड प्लेटो इज कॉल्ड, प्लेटो इज यानी कि प्लेटो का जितना भी है, ऑल द वेस्टर्न फिलोसफी इज जस्ट द फुटनोट्स, यानी कि प्लेटो का ही किसी ने इस फॉर्म में लेके, किसी ने उस फॉर्म में लेके, उस अपने फिलोसफिकल थॉट में, अपने फिलोसफिकल वे में उसे प्रेजेंट किया। जितने भी, चाहे इमैनुअल कांट हो, या डेविड ह्यूम हो, या डेकार्ट हो, या किसी ने भी, मोर और लेस उसका एलिमेंट, थोड़ा ना थोड़ा एलिमेंट प्लेटो का आया है। थर्डली वी हैव सीन दैट सोशल एंड पॉलिटिकल फिलोसफी, सोशल एंड पॉलिटिकल फिलोसफी इज बेसिकली द क्रिटिकल एग्जामिनेशन ऑफ द सोशल एंड पॉलिटिकल थॉट, क्योंकि सोशल एंड पॉलिटिकल थॉट के बेसिस पे ही सोशल इंस्टीट्यूशन एंड पॉलिटिकल इंस्टीट्यूशन बनते हैं, जो हमारे, जो हम लोग को गवर्न करते हैं, जो हम लोगों की सोसाइटी को, जो हम लोग की सोसाइटी को बनाते हैं, उसका एक रूप रेखा देते हैं। ओके तो सोशल एंड पॉलिटिकल फिलोसफी इज क्रिटिकल एग्जामिनेशन ऑफ द सोशल एंड पॉलिटिकल थॉट ऑन द रैशनल एंड जस्टिफाइंग ग्राउंड्स, सो दैट इट कैन कम क्लोजर टू द आइडियल सोशल थॉट एंड आइडियल इंस्टीट्यूशन दैट कैन लीड टू द प्रॉपर एंड बेटर डेवलपमेंट ऑफ द इंडिविजुअल सोसाइटी एज वेल एज द स्टेट। सो ये तीनों हम लोगों ने डिस्कस किया था। आज हम लोग लास्ट जो है, लास्ट पार्ट ऑफ द सिलेबस, दैट इज फिलॉसफी ऑफ रिलीजन को डिस्कस करेंगे। ओके सो फिलॉसफी ऑफ रिलीजन में हम लोग यहाँ पे देखते हैं दो चीज़, एक फिलॉसफी, दूसरा रिलीजन। तो फिलॉसफी इज व्हाट, फिलॉसफी इज, हम लोगों ने देखा कि फिलॉसफी मीन नॉलेज, फिलॉसफी मीन्स नॉलेज, एंड नॉलेज इज व्हाट, नॉलेज इज वर्च्यू। ओके एंड रिलीजन ने, व्हाट इज दिस रिलीजन, रिलीजन क्या है, रिलीजन कम्स फ्रॉम द वर्ड रिलीगेर, रिलीगेर। ओके एंड रिलीगेर मीन्स, रिलीगेर मीन्स टू बाइंड पीपल, टू बाइंड वन थिंग फ्रॉम द अनदर, रेली गैर सिंपली मीन्स टू बाइंड वन थिंग फ्रॉम द अनदर, जैसे टू बाइंड वन इंडिविजुअल फ्रॉम टू द अदर, टू बाइंड वन कम्युनिटी टू द अदर, टू बाइंड वन सोसाइटी टू द अदर, टू बाइंड द इनफाइनाइट टू द, सॉरी टू बाइंड फाइनाइट टू द इनफाइनाइट, वो कहते हैं आत्मा और वो परमात्मा, यानी कि वो परमात्मा, यानी कि वो इनफाइनाइट सोल है और हम लोग फाइनाइट सोल हैं, तो इसी तरह वो बाइंडिंग करता है, एक एक तरह से बाइंडिंग बनाता है। उसी तरह से एक इंडिविजुअल को एक कम्युनिटी में, जैसे एक एक ही तरह के, एक ही विचारधारा के फॉलोअर जैसे होते हैं रिलीजन में, तो एक इंडिविजुअल दूसरे इंडिविजुअल से उस तरह से कनेक्टेड होता है। उसका भी जो कि है अपना जीवन जीने का शैली जो कि है, बेसिक जो शैली है, जैसे मैरिज हो गया, कस्टम हो गया, रिचुअल्स हो गया, तो ये सब सारे एक लाइफ पैटर्न जो होता है वो डिसाइड कर देता है। ओके तो वह बाइंड करता है एक सोसाइटी को दूसरे सोसाइटी, एक इंडिविजुअल को दूसरे सोसाइटी, दूसरे इंडिविजुअल्स। अगर यह बाइंडिंग नहीं होगा तो फिर एनार्की हो जाएगा, फिर एनार्की हो जाएगा, और फिर जंगल राज हो जाएगा, फिर मात्स न्याय हो जाएगा। ओके तो रिलीजन का बहुत बड़ा इम्पोर्टेंट कि यह सोसाइटी को बाइंड रखता है, सोसाइटी को बनाता है, सोसाइटी को अच्छे से उसका रूप रेखा देता है। ओके
और ये सिर्फ सोसाइटी ही नहीं, स्पिरिचुअल हमारा जो कि है सिर्फ मेटेरियल एलिमेंट्स, मैन इज़ नॉट ओनली अ मेटेरियल एलिमेंट, सो उसे सिर्फ मैटर से ही सेटिस्फाई नहीं होता, उसे एक स्पिरिचुअल थिंग भी होना चाहिए सेटिस्फाई करने के लिए. ओके, मैन इज़ के मैन बेसिकली गेट सेटिस्फाइड फ्रॉम द मेटेरियल थिंग्स ऑल्सो एंड फ्रॉम द स्पिरिचुअल थिंग ऑल्सो, बिकॉज मैन इज़ ए कम्बिनेशन ऑफ टू थिंग्स, नॉट ओनली द मैटर बट ऑल्सो द सोल, नॉट ओनली द मेटेरियलिस्टिक एलिमेंट बट ऑल्सो द स्पिरिचुअलिस्टिक एलिमेंट. ओके, नॉट ओनली द बॉडी बट ऑल्सो द माइंड, सो बोथ थिंग्स आर देयर. तो यहीं पे रिलीजन का बहुत बड़ा रोल आता है, यहीं पे बहुत बड़ा रोल आता है. ओके, टू सेटिस्फाई द स्पिरिचुअल एस्पेक्ट्स ऑफ द मैन और टू बाइंड द रिलीजन. रिलीजन का दो एक बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट रोल, एंड टू बाइंड द सोसाइटी, टू बाइंड द इंडिविजुअल. ओके, नहीं तो एनार्की आएगा, फिर बहुत ही ज़्यादा सोसाइटी को, स्टेट को बहुत ज़्यादा नुकसान होगा. तो यहाँ पे दो रोल हम लोगों ने रिलीजन का देखे. अब फिलॉसफी ऑफ रिलीजन में हम लोग क्या पढ़ते हैं? फिलॉसफी ऑफ रिलीजन में हम लोग बेसिकली पढ़ते हैं अबाउट द नोशंस ऑफ ऑल द डिफरेंट रिलीजन दैट हैव. ओके, डिफरेंट टाइप्स ऑफ नोशंस डिफरेंट रिलीजन्स हैव, उसी की हम लोग फिलोसफिकल वे में स्टडी करते हैं फिलॉसफी ऑफ रिलीजन में. ओके, नोशंस ऑफ notions of all different religions. Okay, notions that are present, yani ki notions mean different types of practices, different types of thoughts, different types of practices that are present in almost all the religions, उसी की हम लोग philosophical way में reason के basis पे, rational के basis पे उसी को हम लोग study करते हैं. okay, नहीं तो अगर वो rational के basis पे study नहीं हो जाएगा, अगर वो इमोशन के बेसिस पे स्टडी, तो इमोशन के बेसिस पे गुड भी हो सकता है और बैड भी हो सकता है, वो एक फंडामेंटलिज्म का ही रूप ले सकता है. ओके, कि कोई भी कह सकता है नो दैट ओनली आवर रिलीजन इज ट्रू, योर रिलीजन इज फॉल्स, और दे कैन से दैट नो ओनली आवर थॉट इज प्रेजेंट, योर थॉट इज नॉट गुड. ओके, और दे कैन से नो ओनली देर इज वन गॉड एंड देर इज नो अदर गॉड. लेकिन हम लोग जानते हैं कि many people believe in different gods. okay, many people believe in more than one god. okay, so yes, सब हम लोग देखते हैं. okay, so जितने भी तरह के notions हैं religion में, यानी कि different religion में, हिंदुइज़म में, बुद्धिज़म में, क्रिश्चियनिटी में, जैनिज़म में, इस्लाम में, या फिर जुडाइज़म में, या फिर जोरोआस्ट्रियन में, जितने भी notions हैं या जितने भी यानी कि thought है उनके, उन्हीं की हम लोग एनालिसिस करते हैं इसमें ऑन द बेसिस ऑफ लेकिन रीज़न. ओके, इमोशंस कैन बी गुड कैन बी बैड. जैसे इमोशन में आके हम कह देते हैं कि नहीं, सिर्फ हमारा ही रिलीजन अच्छा है, सिर्फ जो कि है हमारा ही गॉड है और किसी का गॉड नहीं है, सिर्फ हमारा ही रिलीजन अच्छा है और बाकी सब रिलीजन फॉल्स. बट इट कैन नॉट बी, क्योंकि सबकी अपनी अपनी प्रूव करने के तरीके हैं. गॉड इज़ ए मैटर ऑफ गॉड इज ए मैटर ऑफ फेथ एंड बिलीफ. ओके, जिसका जिस तरह से फेथ आया, जिसका जिस तरह से बिलीफ आया, और जिसने जिस तरह से उसको एक्सप्लेन किया गॉड को, तो और भी जितने तरीके के नोशन हैं उन सब की स्टडी हम लोग फिलॉसफी ऑफ रिलीजन में करेंगे. ओके, तो नोशन ऑफ गॉड में जैसे हो गया एग्जिस्टेंस ऑफ गॉड. ओके, एग्जिस्टेंस ऑफ गॉड, जैसे अगर हम लोग थियोलॉजी में देखें, जैसे धर्म गुरु सब कहते हैं कि गॉड के एग्जिस्टेंस पे कभी डाउट मत करो. या तुम हमारे गॉड के एग्जिस्टेंस पे डाउट कर देते हो, इस पे लगाएंगे, ये लगाएंगे, वो लगाएंगे, इस पे इस तरह से पनिश करेंगे, इस तरह से इसको सजा देंगे. लेकिन हम लोग फिलॉसफी में डिस्कस करते हैं कि क्या गॉड, प्रूफ फॉर द एग्जिस्टेंस ऑफ गॉड. एक चैप्टर है कि प्रूफ फॉर द एग्जिस्टेंस ऑफ गॉड एंड देयर क्रिटिक, कि क्या गॉड है या नहीं है, और है तो एक गॉड है या मल्टीपल गॉड है. तो बहुत तरीके से प्रूफ करके जब पता चला,
तो एक इमैनुअल कांट जो कि है बहुत फेमस फिलोसोफर है, इमैनुअल ने कांट ने प्रूव कर दिया कि बहुत तरीके के थ्योरी है इसमें, जैसे टेलियोलॉजिकल थ्योरी, प्रूफ फॉर द गॉड, वो कहते हैं जब हम लोग देखते हैं स्टारी हेवेंस एवव एंड द मोरल लॉ विद इन, जब हम लोग देखते हैं कि इतने सारे बहुत ही अच्छे डिज़ाइन से पूरा विश्व चल रहा है, पूरा ब्रह्मांड चल रहा है, एक ग्रह दूसरे ग्रह से किस तरह से डिज़ाइन में, किस तरह से एक प्रॉपर मैनर में वर्क कर रहा है, तो और भी सूर्य किस तरह से वहाँ से हम लोगों को प्रकाश देता है या किस एनर्जी देता है जिसके बेसिस पे लाइफ एग्जिस्ट करता है, जिसके बेसिस पे अर्थ सस्टेन करता है। तो ये एक वे ऑफ थिंकिंग है कि टेलियोलॉजिकल आर्ग्यूमेंट इसको कहते हैं, कि डिज़ाइन के बेसिस पे, मैनर के बेसिस पे, प्रॉपर मैनर के बेसिस पे डिसाइड, यानी कि हम लोग का सोचते हैं कि नहीं ज़रूर इसके पीछे कोई ना कोई होगा बनाने वाला, तो उसी को हम लोग गॉड कहते हैं। या फिर एक कॉजल आर्ग्यूमेंट जैसे है कि हम ये इसका कॉज है, जैसे किसी भी बिल्डिंग का मेकर का कॉज है तो उसका भी कोई कॉज होगा, उसका भी कोई, तो अल्टीमेटली जो एक कॉज नज़र आता है उसको हम लोग गॉड कहते हैं। तो और भी बहुत सारे प्रूफ हैं। तो यहाँ पे हम लोग एक नोशन ऑफ रिलीजन में एग्जिस्टेंस ऑफ गॉड को देखते हैं कि क्या गॉड है या गॉड नहीं है। ओके, तो यह क्या और यह इसे प्रूव किया जा सकता है या नहीं किया जा सकता। गौतम बुद्ध तो सिंपली से गौतम बुद्ध से पूछा गया कि इज देयर गॉड, गौतम बुद्ध केप्ट साइलेंट। इज देयर नो गॉड, अगेन गौतम बुद्ध केप्ट साइलेंट। ओके, सो गौतम बुद्ध वॉज अ वेरी वेरी ब्रिलियंट पर्सन। ओके, तो उसी तरह एक इमैनुअल कांट है। ओके, उन्होंने भी प्रूफ बहुत अच्छे से तरीके से देखा, तो उन्होंने गॉड को सिर्फ एग्जिस्ट किया मोरालिटी के बेसिस से, दैट गॉड, देयर इज नो प्रूफ दैट कैन से दैट गॉड एग्जिस्ट, बट गॉड एग्जिस्ट, गॉड को एग्जिस्ट करना होगा ऑन द बेसिस ऑफ द मोरल वैल्यूज। ओके, अगर गॉड नहीं रहेगा तो देयर विल बी नो मोरालिटी। ओके, मोरालिटी के बेसिस पे गॉड का एग्जिस्ट करता है। ओके, देयर इज नो प्रूफ दैट कैन से दैट देयर इज गॉड। ओके, देयर इज नो प्रूफ दैट लीड्स सक्सेसफुली प्रूविंग द एग्जिस्टेंस ऑफ गॉड। ओके, यानी कि ये हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता है, वी कैन नॉट से दैट। ओके, वी आर अनेबल टू प्रूव द एग्जिस्टेंस ऑफ गॉड, एंड वी आर ऑल्सो अनेबल टू डिसप्रूव द एग्जिस्टेंस ऑफ गॉड। We cannot say about exactly, we cannot say that is there is God, there is no God. Okay, so लेकिन God को exist किसी भी हाल में करना होगा in order to morality। वो कहते हैं ना कि ethics, what is the basis of ethics? Ethics का basis morality है। अगर मोरालिटी नहीं रहेगा तो एथिक्स नहीं रहेगा। ओके, सो बेसिस ऑफ एथिक्स इज मोरालिटी, एंड बेसिस ऑफ मोरालिटी इज रिलीजियन। ओके, व्हाई शुड वी ऑल बी मोरल? आखिर में हम लोग मोरल क्यों हुए? क्योंकि हम लोग बिलीव करते हैं रिलीजियन में। एक फिलोसोफर ने कहा है कि इफ देयर इज नो रिलीजन देन एवरीथिंग इज परमिसिबल। एवरीथिंग मीन्स एवरीथिंग इज परमिसिबल। ओके, लेकिन हम लोग एक वैल्यू को लेके चलते हैं फिलॉसफी ऑफ रिलीजन में, एक वैल्यू को लेके चलते हैं रिलीजन, कि यह जो कि है रिलीजन मोरालिटी लाता है। जैसे गांधी जी ने भी कहा कि हमको जो कि है रिलीजन बहुत ज़रूरी है, अगर रिलीजन नहीं होगा तो कोई भी मोरल नहीं होगा, अगर गॉड नहीं होगा तो कोई भी मोरल नहीं होगा, मोरल नहीं होगा इथिक्स नहीं होगा, तो इथिक्स नहीं होगा तो फिर सोसाइटी में ग्रेजुअली एंड स्लोली स्लोली द सोसाइटी विल बिकम anarchist। Okay, society, in the society there will be anarchism। Okay, so therefore it is very very essential that there must be God in order to have morality, in order to have ethics in the individual, in the society। Okay, so religion is very very important। लेकिन religion में बहुत सारे blind faith हैं, fundamentalism है, और भी बहुत सारे इसमें जो कि है सुपरस्टिशियस है, तो उसी सब चीज़ों के लिए हम लोग फिलॉसफी ऑफ रिलीजन करते हैं। यानी कि ऑन द वी जज द ऑल द डिफरेंट टाइप्स ऑफ नोशंस प्रेजेंट इन द रिलीजन ऑन द बेसिस ऑफ द रीजन, ऑन द बेसिस ऑफ द रैशनल ग्राउंड। ओके, सो
एक एग्जिस्टेंस ऑफ गॉड हो गया, फिर एक दूसरा जैसे नोशन है कि रिलीजन एंड मोरालिटी। अभी अभी हम लोगों ने डिस्कस किया कि रिलीजन किस तरह से मोरालिटी को बनाए रखती है, किस तरह किसको और बढ़ाती है। अगर रिलीजन नहीं रहेगी तो देयर विल बी नो मोरालिटी, नो मोरालिटी देयर विल बी नो इथिक्स, नो इथिक्स सोसाइटी विल बी लीड टू डिसइंटीग्रेशन। ओके, सो और भी बहुत सारे नोशन है, जैसे कि गॉड जो कि है, नोशन ऑफ गॉड जैसे गॉड है, गॉड इसी दुनिया में एग्जिस्ट करती है या फिर दूसरी दुनिया में एग्जिस्ट करती है गॉड, या फिर दूसरी दुनिया में भी एग्जिस्ट करती है, इस दुनिया में भी एग्जिस्ट करती है। व्हाट इज ऑल दिस थिंग्स, नोशन ऑफ द गॉड। तो बहुत जैसे स्पिनोजा एक फिलोसफर है, वेस्टर्न फिलोसफर स्पिनोजा जो कि है, स्पिनोजा एक वेस्टर्न फिलोसफर, उन्होंने तो कह दिया कि वर्ल्ड इज गॉड एंड गॉड इज वर्ल्ड, दैट इज कॉल्ड द इंटेलेक्चुअल लव फॉर द गॉड, इंटेलेक्चुअल लव ऑफ गॉड। ओके, स्पिनोजा का ये था इंटेलेक्चुअल लव ऑफ गॉड। तो स्पिनोजा ने प्रूव किया, स्पिनोजा के अकॉर्डिंग यानी कि वर्ल्ड इज गॉड एंड गॉड इज वर्ल्ड, यानी कि इसको पांथिज्म बोलते हैं। ओके, पांथिज्म, पांथिज्म, वर्ल्ड इज गॉड एंड गॉड इज वर्ल्ड। ओके, सिमिलरली इसी तरह के हमारे शंकराचार्य ने भी यही कहा, शंकराचार्य शंकराचार्य ने भी इसी को कहा कि शंकराचार्य के भी अनुसार ने दैट उन्होंने बहुत तरीके से प्रूव किया, द ग्रेटेस्ट फिलोसफर। ओके, शंकराचार्य उन्होंने प्रूव किया कि वर्ल्ड इज गॉड एंड गॉड इज वर्ल्ड, यानी कि ब्रह्म जो कि उन्होंने ब्रह्म गॉड का नाम ब्रह्म रखा, ब्रह्म सत्य जगत मिथ्या। जगत मिथ्या का मतलब यहाँ पे ये नहीं हो जाता है कि ये रॉन्ग, मिथ्या का मतलब ना राइट है ना रॉन्ग, दोनों के बीच में। फ्रॉम लोअर स्टैंड पॉइंट इट सीम्स दैट इट इज करेक्ट, बट फ्रॉम द हायर स्टैंड पॉइंट जब हम लोग और थॉट को डेवलप करते हैं और यानी कि मेच्योर होके सोचते हैं तो पता चलता है कि लोअर स्टैंड पॉइंट्स, लोअर थॉट करेक्ट थे और वो जो चीज़ था वो एक रॉन्ग नोशन था, हमारा रॉन्ग आइडियाज था, रॉन्ग थॉट था। ओके, तो उसी तरह यानी कि तो वर्ल्ड ओनली इस तरह से थॉट को जब हम लोग हर स्फेयर में ले जाते हैं तो पता चलता है कि सिर्फ ब्रह्म ही सत्य है और बाकी सारे चीज़ मिथ्या है। मिथ्या मतलब नाइदर राइट नाइदर रॉन्ग। सो फ्रॉम द लोअर स्टैंड पॉइंट इट सीम्स राइट, बट फ्रॉम द हायर स्टैंड पॉइंट, हायर थॉट, मैच्योर थॉट, इट बिकम्स यानी कि रिलेटिवली यू कैन से फॉल्स। ओके, दैट बिकम्स गुड। तो इसी तरह हर इस तरह जब डेवलपमेंट होता है तो सिर्फ वहाँ पर ब्रह्म ही रहता है, ब्रह्म इज सत्य एंड जगत मिथ्या। एंड वट इज दिस ब्रह्म, ब्रह्म इज एवरीथिंग इंक्लूडेड, इंक्लूडिंग वी, इंक्लूडिंग एवरीथिंग, मेटेरियलिस्टिक एलिमेंट एज वेल एज द नॉन मेटेरियलिस्टिक एलिमेंट एज वेल एज द स्पिरिचुअलिस्टिक एलिमेंट। ओके, मेटेरियलिस्टिक एज वेल एज द स्पिरिचुअलिस्ट, एवरीथिंग इज कंपोज्ड ऑफ यानी कि ब्रह्म। तो शंकराचार्य, स्पिनोजा, शंकराचार्य सब ने पांथिज्म कहा कि इस तरह से। लेकिन और भी बहुत सारे फिलोसफर आए जैसे कि रामानुजा, रामानुजा ने कहा कि नहीं पनेंथिज्म, उन्होंने एग्जाम्पल दिया पनेंथिज्म, गॉड इज इन द वर्ल्ड ऑल एज वेल एज गॉड इज बियॉन्ड दैट। ओके, बहुत अच्छे थॉट दिए, वी विल डिस्कस ऑल दिस थिंग इन डिटेल। पनेंथिज्म ये थॉट दिया हमारे रामानुजा ने, ये थॉट दिया रामानुजा ने, रामानुज ने, ये रामानुज हमारे जो छे तमिलनाडु के एरिया से बिलोंग करते थे, शंकराचार्य केरल के एरिया से बिलोंग करते थे, और माधवाचार्य ने भी अपना थॉट डुअलिज्म के रूप में प्रेजेंट किया। तो इसी तरीके के जितने भी नोशन ऑफ गॉड, एक ये नोशन ऑफ गॉड डिफरेंट, फिर एक तीसरा नोशन ऑफ गॉड भी जान लीजिए। तीसरा नोशन ऑफ, जैसे कहा कि सोल है, सोल इमोर्टैलिटी है, इमोर्टैलिटी या फिर सोल यानी कि इमोर्टैलिटी यानी कि आफ्टर द डेथ, वेदर द सोल सर्वाइव्स
और वेदर इट डज नॉट सर्वाइव, यानी कि मरने के बाद सोल रहता है या सोल भी खत्म हो जाए। चार्वाका की अगर ले तो बॉडी इज सोल एंड सोल इज बॉडी, देह आत्मवाद का सिद्धांत दिया, तो इसका मतलब हो गया कि चार्वाका के अनुसार देर इज नो सोल एट ऑल। तो जब सोल ही नहीं तो इमोर्टेलिटी की बात ही कहते हैं कहाँ से। लेकिन जब हम शंकराचार्य की बात करें, स्पिनोजा की बात करें, रामानुजा की बात करें, और भी बहुत डिफरेंट डिफरेंट फिलोसफर अच्छे अच्छे की बात करें, तो हमें पता चलता है कि यस, तो उन लोगों ने जो अपने तरीके से प्रूव किया कि यस इमोर्टेलिटी ऑफ द सोल इज देयर। तो एक तरह के ये सब डिफरेंट नोशंस ऑफ गॉड है। फिर एक और नोशन ऑफ गॉड, जैसे मान लीजिए गॉड की नोशन कोई सा भी ले लीजिए, कि देर इज़ वन गॉड और देर आर मैनी गॉड। ये भी बहुत तरीके की नोशन है कि बहुत लोग कहते हैं कि नो देर इज, जैसे अगर हम लोग लेते हैं प्रोफेटिक रिलीजन, जो जैसे क्रिश्चियनिटी, इस्लाम या फिर जुडाइज्म, तो ये सब एक गॉड में बिलीव करता है। जैसे क्रिश्चियनिटी ओनली गॉड एंड व्हाट इज़ गॉड, इस्लाम ओनली अल्लाह, जुडाइज्म उसका भी एक गॉड। तो लेकिन हम लोग जो कि हैं मल्टीपल, हिंदुइज्म में मल्टीपल गॉड पे विश्वास करते, तो क्या है, तो ये सब हम लोग देखते हैं वन गॉड और मल्टीपल गॉड, ये भी एक नोशन है रिलीजन को, वन गॉड और मल्टीपल। तो क्या है ये सब। फिर अगर हम देखें तो और भी डिफरेंट टाइप्स ऑफ नोशंस निकल के आते हैं, जैसे क्या गॉड के लिए कौन सा लैंग्वेज है, हिंदी, उर्दू, कौन सा इंग्लिश, कौन सा गॉड को, जैसे रिलीजियस लैंग्वेज अगर हम देखते हैं, रिलीजियस लैंग्वेज अगर हम देखते हैं, क्योंकि देखिए किसी को बात बताने के लिए, किसी को मेक अंडरस्टैंड के लिए, उसके लैंग्वेज में बात करना होगा, तो गॉड को कौन सी लैंग्वेज में बात करें, तभी तो गॉड हमारे प्रेयर को सुनेंगे, गॉड हम पे कुछ रहम करेंगे, गॉड से हम जो मांगते हैं वो चीज़ मिलेगा। तो कौन सा लैंग्वेज, या फिर क्या है ये रिलीजियस, या फिर सिंबॉलिक लैंग्वेज में गॉड की पूजा करें, जैसे हम लोग हिंदुइज्म में कोई ओम लिखता है, कोई जैसे लिखता है, जैसे रिलीजियस लैंग्वेज में ओम लिखता है, कोई जैसे ओम लिखता है, कोई जैसे फिर स्वास्तिक का चिन्ह बनाता है, या फिर कोई डिफरेंट डिफरेंट, यानी कि अपने तरीके से फॉलो करता है सिंबल बना के। जैसे कोई लाल झंडा निकल के जाता है, कोई हरा झंडा निकल, तो व्हाट इज़ ऑल दिस थिंग रिलीजियस लैंग्वेज में हम लोग देखते हैं, वेदर इट इज़ सिम्बॉलिक और नॉन सिम्बॉलिक। वेदर इट इज़ किस तरह के लैंग्वेज रिलीजियस स्फेयर में बोला जाता है, और भी किस तरह के लैंग्वेज, जैसे हम भी बोलते हैं कि त्वमेव माता च पिता त्वमेव, पिताजी भी वही बोलते हैं, डिफरेंट पीपल, तो गॉड क्या किस तरह से ये कम्युनिकेट होता है, किस तरह से ये गॉड को सब अपने माता पिता के रूप में, चाहे वो दादाजी भी यही बोलते हैं, पिताजी भी वही बोलते हैं, या फिर कोई सा भी फ्रेंड भी वही बोलता है, या फिर दूसरे लोग भी वही बोलते हैं, तो क्या है ये ऑल थे। तो यही सब जितने भी नोशंस हैं, और भी बहुत सारे नोशंस, सो वी स्टडी ऑल दिस नोशंस प्रेजेंट इन द डिफरेंट रिलीजियंस इन द ऑन द बेसिस ऑफ द रीजन एंड रेस्ट ऑन द बेसिस ऑफ द रीजन, सो दैट वी कैन रैशनलाइज ऑल दिस आर्ग्यूमेंट। अगर रैशनलाइज नहीं करेंगे तो दिस इज कॉल्ड फिलोसफी ऑफ रीजन, ऑन द बेसिस ऑफ द रीजन वी डिस्कस ऑन, सो दैट वी कैन रैशनलाइज ऑल दिस थॉट्स एंड आर्ग्यूमेंट। सो डिफरेंट, सो सिमिलरली अगर हम देखें, तो अगर रैशनलाइज नहीं करेंगे ये थॉट, तो ये थॉट कैसा बन जाएगा, अगर रैशनलाइज नहीं करेंगे तो ये थॉट बन जाता है हमारा, मान लीजिए इमोशन के बेसिस पे हो जाता है। तो अगर रैशनलाइज नहीं करेंगे तो ये थॉट मान लीजिए इमोशन के बेसिस पे हो जाता है, और इमोशन के बेसिस पे, इमोशन कैन बी गुड ऑल्सो कैन बी बैड ऑल्सो, अगर यह पर्टिकुलर तक सीमित रह गया तो इमोशन इज गुड, बिकॉज रिलीजन इज़ ए वे ऑफ सेटिस्फाइंग आवर स्पिरिचुअल, ऑफ सेटिस्फाइंग आवर स्पिरिचुअलनेस। बिकॉज मैन इज नॉट ओनली मेड ऑफ द मैटर, मैन इज नॉट ओनली मेड ऑफ द मटेरियलिस्टिक एलिमेंट, यानी कि मैन
एक माना जाता है कि डिफरेंट अकॉर्डिंग टू डिफरेंट फिलोसफर कि मैन इज कंपोज्ड ऑफ टू थिंग मैटर एज वेल एज द सोल. सो स्पिरिचुअल एलिमेंट के लिए यानी कि इमोशन सेटिस्फाई करता है उस स्पिरिचुअलिस्टिक एलिमेंट दैट आर प्रेजेंट इन आवर. लेकिन अगर यही स्पिरिचुअलिस्टिक एलिमेंट इस तरह तक गुड हो गया, लेकिन अगर यही स्पिरिचुअलिस्टिक एलिमेंट बैड हो गया तो ये ले जाता है फंडामेंटलिज्म की ओर. ये ले जाता है हमारा यानी कि हमने कहा कि यानी कि वायलेंस की ओर. तो फंडामेंटलिज्म, वायलेंस, सुपरस्टिशंस, ऑल दिस विल कम फ्रॉम दिस. क्योंकि फंडामेंटलिज्म अगर रॉन्ग इमोशन हो गया तो हम कह देगा कि सिर्फ मेरा ही गॉड है, तुम और किसी का गॉड नहीं है. डिस्ट्रॉय ऑल द पीपल दैट आर फॉलोइंग डिफरेंट रिलीजन. और वो कह सकता है कि नो, देर इज़ ओनली वन गॉड, देर इज़ नो एनी अदर गॉड, टू डिस्ट्रॉय हु आर नॉट फॉलोइंग द अदर. या और भी डिफरेंट डिफरेंट सुपरस्टिशन को भी माइंड नहीं पे, जैसे अर्ली रिलीजन में एक ह्यूमन किलिंग का भी एक प्रोसेस था, यानी कि ह्यूमन की भी बलि दे जाती थी. तो ये सब एक ब्लाइंड फेथ है, सुपरस्टिशियस है. तो इस क्योंकि ये सब रॉन्ग इमोशंस पे बना है, तो ये सब भी जो कि है हम लोग इसीलिए फिलॉसफी ऑफ रिलीजन में रैशनल वी जस्टिफाई द ऑल द रिलीजन थॉट्स, ऑल द नोशंस ऑफ डिफरेंट रिलीजन ऑन द बेसिस ऑफ द रीजन, ऑन द बेसिस ऑफ द रैशनलिस्टिक आर्गूमेंट देते हैं, ताकि हमारा जो सोसाइटी है, हमारा जो इंडिविजुअल है और हमारा जो सोसाइटी, दोनों एक अच्छे तरीके से बना रहे, दोनों एक अच्छे तरीके से डेवलप करे. ओके और तो फिलॉसफी ऑफ रिलीजन इज़ बेसिकली दिस. फिलॉसफी ऑफ रिलीजन इज़ बेसिकली द स्टडी ऑफ डिफरेंट, ऑल डिफरेंट रिलीजियस नोशंस प्रेजेंट इन डिफरेंट रिलीजियंस, एंड वी स्टडी ऑल दिस ऑन द बेसिस ऑफ द रीजन्स, ऑन द बेसिस ऑफ द रैशनलिस्टिक आर्ग्यूमेंट. ओके सो दिस इज़ ऑल अबाउट द फिलॉसफी ऑफ द रिलीजन. और भी अच्छे से बताएंगे जब हम लोग डिफरेंट टाइप